छींक आनी, नाक में पानी चालू, बस ये भी खांसी ये 2 साल से ही हुई है। और अब कैसा लग रहा है आपको? ये ठीक लग रहा हूँ, तुम बता रहे हो, नहीं बढ़िया है। नहीं सांस वाली भी पहले चालने में दिक्कत है, चालने में कोई दिक्कत कोई। तो आपको कितने साल से समस्या थी है? या सांस वाली तो या मानो 2 साल से ही हुई, बीपी के साथ ही 2 साल बीपी न हुई, 2 साल से ही समस्या हुई। पहले जैसे आपको सांस उठता था और अब उसमें कितना फर्क है? ये सारों फर्क है। सारे फर्क नहीं तो सुबह सुबह तो या मानो कि सांस में आता ही आता ही नहीं था। तो पहले बीपी की भी शिकायत थी? हाँ बीपी की भी शिकायत थी, दोनों ही है साथ। उसके साथ बीपी की टेबलेट लेते थे क्या? हाँ 7 टेबलेट, एलर्जी की भी टेबलेट दो और बीपी की दोनों ही लेते हो। दोनों लेते थे। हाँ। और अब लेते हो क्या कोई टेबलेट? अब कोई टेबलेट को नहीं ले रहा साहब, ये भी जो दे रहा हूँ ना, हाँ। या दवाई ले रहा हूँ और कुछ नहीं। तो पहले जैसे खांसी उठती थी? हाँ पहले सूखी खांसी चलती, हम्म। अब बीपी हो जाती। और अब को नहीं। ये बात है जो खांसी की शीशी थी ना, ऐसे कि थोड़ी देर खांसी आता है पक्का फा जाए। अब पहले नहीं, कई देर सूखी दसों आ जाती, आधी पौन घंटा तक। इससे पहले कहाँ दिखाया था आपने? बस तो सूरजगढ़ ही दिखाया मैं तो, सरकारी हॉस्पिटल में, प्राइवेट में। और भैया चालने में कोई समस्या बनी, चालने में समस्या रही, इतना समस्या बनी। पहले चलते फिरते सांस उठता था? हाँ सांस उठा, और अब नहीं? अब नहीं।